परीक्षा पूरी शुरू हो वीडियो गई है। देखिएगा, ये लो बहुत तुम्हारा मजा आने पेपर। वाला है। हाँ, इस बार तो मैं पास होकर ही रहूंगा। ये क्या लिखा? अरे ये तो 0 मार्क्स वाला पेपर है। क्या करूँ? लेकिन टीचर ने तो ऐसे पढ़ाया था। फिर से ट्राई करता हूँ। परीक्षा क्या चल यार, रहा मैंने तो भाई अच्छे का। से पढ़ाई की थी। ये कैसे हुआ? तभी उसे याद आता है, पहली बार मैंने तो वो जादुई कैंडी खाई थी। सुनो, ये लो कैंडी खाओ। मैं जानता हूँ ये काम आएगी। सच में? ठीक है, ट्राई करता हूँ। आगे ये लड़का फेल होगा या पास उससे पहले। रुक जाओ बेटे, आज जो भी मेरा सच्चा भक्त मेरे लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम लिखेगा, आज मैं उसके सपने में आऊंगा। अगर यकीन नहीं होता तो जल्दी से करके देख लो। अरे अब सब याद आ गया। जवाब तो ऐसे लिखने थे और पूरे मार्क्स मिल गए।